जो काम मत करो बोलता है वो फट से करता है। भगवान तक बात पहुंचा ना सीधा। उठ रहे आगे। मैं तेरा बेस्ट फ्रेंड है ना, मेरे को लेके चल रहा। ऐसा लग रहा है कि बाटली मार के बैठा है मैं। और वेलकम जी, आप सबका स्वागत है आज के इस नए ब्लॉग में। तो एक्चुअली में हुआ क्या है कि नाश्ता बनने में थोड़ा टाइम लग गया, तो इसलिए मैं मूसली निकाल के मूसली खा रहा हूँ। कोई पूजा स्टार्ट हो रहा है कल से, पूजा स्टार्ट हो रहा है। 9 दिन का कुछ पूजा होता है, मम्मी बता देगी बाद में। तो इस चक्कर में मंदिर अंदर साफ करना, सब कुछ पूजा वूजा ढंग से करना, तेल वेल चढ़ाना, बत्ती वत्ती जलाना, सब कुछ एकदम प्रॉपरली हो रहा है। इस चक्कर में थोड़ा सा लेट हो गया अपना नाश्ता। तो मम्मी पूजा कर रही है अभी, उसके बाद अपना नाश्ता वास्ता बनेगा। ये पूजा कर रही है, स्निक पीक। भगवान खुश, बोलो आज भगवान खुश। भाई बड़ा वाला वो निकला है, क्या बोलते हैं, बत्ती नहीं होता ऐसे गोल गोल घुमाने वाला, बड़ा वाला निकला लगता है, या हमेशा जलता है वो डाउट है। ठीक है जो भी है, लेकिन भगवान खुश। और पापा अंदर ब्रेकफास्ट बना रहे हैं किचन में, ऐसे मोटा मोटा रोटी तो बना ही रहे हैं अभी, बाद में बनने के बाद दिखाता हूँ कैसा बन रहा है। और एक तो ना इंसान का एक नेचर होता है कि उसको जो काम मत करो बोलता है वो फट से करता है, या उसको करने में बड़ा मजा आता है। जैसे मेरे को हल्का सा 2 दिन से सर्दी बुखार लग रहा है, ठीक है। तो बहुत सारे लोगों ने बोला कि दही मत खाओ रात को। वैसे मैं दही नहीं खाता, लेकिन वो एपिडामिया वाला नहीं होता, ऐसा कुछ नाम मैं एक्जैक्टली नहीं ले रहा, जो फ्लेवर्ड दही होता है वो थोड़ा मजा आता है खाने में। तो मैंने लेके रखा हुआ था, तो बहुत लोगों ने बोला मत खाओ यार, गला वाला बैठ जाएगा, सर्दी बुखार हो जाएगा। लेकिन मैं बोला नहीं, ऐसे कैसे, यही तो करना है मेरे को, जिंदगी का क्या मकसद है, तुमने मना किया मैं करेगा। तो मैं कल रात को 10 बजे डिनर विनर करने के बाद एकदम मूड बना के रात के 10 बजे, दिन में भी नहीं, दिन में गर्मी में नहीं, ना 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 ना, रात को ठंड में, हल्का हल्का ठंड में ऐसे गया मैं फ्रिज को खोला, उसके बाद 4-5 चम्मच खाया, फिर अच्छा लगा तो पूरा कटोरा खाया। उसके बाद आज सुबह उठने के साथ साथ गला क्या बोला, उई माँ नहीं हो रहा है, नहीं चला जा रहा है, तुम बोलोगे कैसे, तो गला एकदम खसखस कर रहा है अभी। एक तो कल अंगूर भी खाया था, अंगूर से भी होता है शायद, लगता है बहुत पेल के खाया था अंगूर। मम्मी वहाँ पे पूजा करते करते बाहर आ गई, जब तक मैं मूसली चबा रहा था। होता है कि नहीं अंगूर से कुछ, अंगूर से तो क्या होता है, फोकस करो, पूजा खत्म नहीं हुआ, फोकस करो, बात नहीं करने का, बत्ती होती जलाने के बाद बात करो। भगवान बुरा मान जाएगा भाई, कृपा बरसना चाहिए मेरे पे पूरा फुल। पूजा वूजा खत्म हो गया, भगवान तक बात पहुंचा ना, सीधा सीधा दिल से एकदम ऊपर पहुंचा ना। अब कहाँ से पहुंचा वो ऊपर वाला जानता है। हाँ अब बोलो। अरे गर्म पानी करके गरारा करो, बोला कितना दिन से तो मना करे बाबू, ये मत खाओ, दही मत खाना, बिल्कुल मत खाना करके। आगे भी दही से 10 कोस दूर, लेकिन अभी सर्दी जुकाम जब लग गया चिपक रहा है दही से। अरे हाँ, और वो कौन सा पूजा वूजा आ रहा था 9 दिन का, नाम भूल गया। नवरात्रि पड़ रहा है भाई। अब आदमी लोग तो 9 दिन का व्रत रखते हैं, मेरा सिर्फ नहीं होगा, कल फास्ट का होगा भाई। 1 दिन का व्रत रखते में लमलेट ना हो जाए भाई, आराम से शरीर को रेस्ट दो, बीमारी मारे चल रहा है। एक दिन का भी व्रत क्या रखना है, ऐसे सुबह अच्छे से पूजा करो, बड़ा पूजा कर दो भले ही, मतलब ऐसे आरती वारती ऐसे बड़ा से करो, बाल्टी वाल्टी में ऐसे दिया जलाओ, ऐसे अष्टमी का रखेगा और तो पता नहीं। भाई सब बता रहे हैं यहाँ पे, लमलेट हो जाए उसके बाद। एक आदमी व्रत रख रहा है, यहाँ पे मैं एम्बुलेंस बुला रहा कि चलो। अब मेरा नाश्ता बनना चालू हो गया। यहाँ पे प्याज तो ऐसा काटा है जैसे कि भाई साहब क्या ही बनेगा, 2 अंडे के लिए प्याज है ना, चना बना बॉईल करके, चना नहीं बनेगा। अच्छा हाँ, और ये पापा का रोटी बनाया हुआ, मोटा है लेकिन पहले से इम्प्रूवमेंट है भाई। और ये सबसे मस्त चीज, ये पापा का रात तक खाना है, कोई नहीं खाता, पापा अपने लिए स्पेशल बनाते हैं, एकदम स्पेशल। और क्या होता है पता है लाइफ में कि हर किसी को ना पैसा बहुत जल्दी कमाना होता है, तो आदमी बहुत सारे हाथ पैर मारता है। जैसे मैं यूट्यूब पे कर रहा हूँ, जॉब भी कर रहा हूँ, तो मेरे को क्या हुआ ना कि मैं स्टॉक में भी लगाया थोड़ा सा पैसा, क्योंकि सब लोग होता है कि वहाँ से थोड़ा रिटर्न आएगा, अच्छा रिसर्च वर्क करके डालते हैं। तो एक नौकरी है अपने पास भगवान की कृपा से, तो मैंने थोड़ा सा 55,000 रुपये उसमें डाला, ठीक है। और भगवान की कृपा से आज ये मैं बोल सकता हूँ कि मैं आज 5,000 के लॉस पे हूँ। 5,000 के लॉस पे हूँ मैं, भगवान की कृपा रही तो 10,000 भी हो सकता है। तो इसलिए जब मैं पैसा लगाए थोड़ा ध्यान से, पैसे डूबने के बहुत स्कोप है, तो मैं अभी 5,000 अटका के बैठा हूँ, निकाल नहीं पा रहा। जब तक वो पैसा निकलेगा नहीं तब तक मैं छोड़ेगा नहीं, भले 1 साल रुकना पड़ जाए मेरे को। तो मैं यहाँ अपना ऑफिस का काम कर रहा था, तब मेरे को साउंड आ रहा है वहाँ से, मम्मी बोल रहे आई एम सॉरी। मैं बोला ये हो क्या रहा भाई, ऐसा कौन सा गुनाह कर दिया कि ट्यूशन मास्टर को सॉरी बोलने पे आ गए दिन। तो फिर मैं आया, फिर पूछा तो पता लगा कि कुछ नया सेंटेंस सीखा जा रहा है मम्मी का, यहाँ इंग्लिश के वर्ड से सेंटेंस में पहुंच गए। हाँ मास्टर जी क्या चल रहा है, ग्रोथ क्या चल रहा है। आई एम सॉरी, आई एम एंग्री, वेलकम, आई डोंट नो, ऐसे वाले वर्ड्स अभी सीख रहे हैं, छोटे क्वेश्चन, माय नेम इज दिस, आई लिव इन दिस सिटी, ऐसे करके तो यही सब चल रहा है अभी। और सिट डाउन, कम हियर, तो ये सारी चीजें जो छोटे वर्ड्स होते हैं जो डेली लाइफ में यूज होते हैं, पहले वो उठ रहे आगे थोड़ा यहाँ से और यहाँ पे मेरे को अपने लाइफ का, अपने YouTube चैनल का पहला प्रमोशन मिल गया। अब सोच रहा हूँ कि प्रमोशन कौन कर रहा है, मामा अर्थ।
ये नहीं, कोई ब्रांड नहीं, पर्सनल दिल से निकल रहा है प्रमोशन। तो हुआ क्या कि मम्मी की जो ट्यूशन मास्टर है उसके पास वैकेंसीज है, बड़े से लेके बच्चा, कोई लिमिट नहीं है, जो पढ़ना चाहता है सब आ सकता है, ओपन टू ऑल, टाइम स्लॉट और अवेलेबिलिटी वो खुद बता देंगी। हम पोस्टर शेयर कर देंगे आपसे, और कोई भी क्लासेस, छोटे क्लास से लेके बड़े क्लास के, मैथ, साइंस, इंग्लिश, तो आप पढ़ सकते हैं और यहाँ आ सकते हैं पनियाली पे। तो मैं पोस्टर डाल दूंगा यहाँ पे, जो बोल रही है पैम्पलेट, वो अभी एक स्क्रीनशॉट आ जाएगा, देख लिया तो इतना काफी है। अगर किसी को इंटरेस्ट हो तो नीचे कमेंट में डाल देना, पनियाली में आ सकते हो। A few moments later. देखो अभी सीन क्या हुआ है, हम लोग जिस एरिया में रहते हैं ना पनियाली में, यहाँ का ट्यूबवेल या मोटर पंप दोबारा फूक गया, ठीक है। तो घर पे पानी सप्लाई हो नहीं रहा है, जिसके घर पे जितना पानी बचा वो उसको यूज़ कर रहा है, कब तक सही होगा वो भी नहीं पता। और अगर पानी खत्म हो गया तो मोटर मंगाना पड़ेगा, मोटर नहीं मंगाना पड़ेगा, क्या मंगाना पड़ेगा? अब बिल्कुल सही सोच रहे हैं, क्या मंगाना पड़ेगा? रुको मैं भी सोच रहा है, पानी, टैंकर मंगाना पड़ेगा, टैंकर मंगाना, टैंकर, समझ गए, टैंकर आएगा। तो क्या करता है आदमी कि पानी का बचत करता है आदमी, पानी बचाता है। लेकिन एक इंसान को क्या हुआ, घर का सारा कंबल धोना है, थोड़ा दिन पहले अपना कंबल धोया, अब मेरा कंबल पकड़ के लाया, मैंने बोला कि मत धो, लेकिन आदमी एकदम पटक के बोला कि मैं धोएगा, भले ही मेरे को नया टैंकर मंगाना पड़े, भले वो 600 रुपये का कंबल धोना पड़ जाए, लेकिन मैं मंगाएगा। 600 रुपये का था, इसमें पानी जाएगा बाबू, नहीं जाएगा ना, फिर धूल धक्कड़ से तो चलो पहले छुटकारा मिल जाएगा, सूख जाएगा। बिल्कुल एकदम सही, मम्मी बोला तो बिल्कुल सही, गलत तो हो ही नहीं सकता। और मैं यहाँ पे अपने लिए कप सिरप लेके आ गया, थोड़ा गले में ज़्यादा खराश हो रहा था, तो साथ में मैं चॉकलेट भी लाया। मम्मी बोल रही थी कुछ चॉकलेट लेके आओ, मैं चॉकलेट लेने की दुकान में गया तो मेरे को पुराने टाइप के बहुत सारे चॉकलेट दिखे, तो वो उठा के लाया। एक बार रुको मैं दिखाता, रुको किचन की ओर चले। ये सारे दिखे मेरे को चॉकलेट्स। एक तो ये मेरे को दिखा कोकोनट वाला, एकदम पुराना माल, एकदम ये नानी वानी के घर पे हुआ करता था। फिर ये लैक्टो किंग, फिर बाइट, ये लैक्टो किंग, अलग अलग टाइप के, कितने सालों पहले मिलते थे। पहले स्कूल में हुआ करता था कि जब हम लोग स्कूल में जाते थे ना, तो बर्थडे पे हम लोग एक पैकेट लेके जाते थे, जिसमें 1 रुपये का 2 मिठाई आता था, वो वाला सिस्टम। एक्लेयर, ये सब एल्पेनलिबे, ये सब लेके हम लोग पूरा स्कूल में बांटते थे, मतलब 2-3 पैकेट लेके जाते थे। उस पर एक दोस्त आता था बाजू वाला, मैं तेरा बेस्ट फ्रेंड है ना, मेरे को लेके चल रहा, मेरे को ज़्यादा दे रहा प्लीज़, ऐसा वाला सीन होता था। तो देखा तो मेरे को अच्छा लगा, तो मैं लेके आया, खाएंगे। तो अभी बगान की ओर जा रहे हैं, बहुत दिन से पानी वानी नहीं डाला था, तो देखने के लिए कि क्या हाल समाचार है, मिट्टी विट्टी कैसा चल रहा है, क्रैक आ गया, पेड़ पौधे बचे हैं कि मर गए। मिट्टी विट्टी तो बहुत ही सूख गया ना, एकदम क्रैक आने लग गया पूरा का पूरा, पानी की जरूरत है इनको। ये अपना धनिया भी येलो लग गया ना, जल रहा है, मर रहा है। टमाटर काफी अच्छा खासा निकल गया, यहाँ पे लगा है, अंदर बहुत लगा। ये पेड़ एकदम जलने लग गया, येलो, यहाँ से पानी आने डालना पड़ेगा। बीन्स देखो ये लगा इसके नीचे कुछ, हाँ छोटा बीन, पानी नहीं है तब ये छोटा लगाइए, ये नीचे लगा है। और ये बैंगन लगा छोटा मोटा, एक दो पापा को जो कि दिखता नहीं है, अंदर आके बोलते कि नहीं लगा। तो बस ये वीडियो को यहाँ खत्म करते हैं, क्योंकि अभी थोड़ी देर पहले मैंने कफ सिरप खाया था, तो बिना नाप के खाया, बोतल सीधा मुंह पे उल्टा किया, तो अब चक्कर आ रहा है, हल्का फुल्का नींद आ रहा है मस्त, ऐसा लग रहा है कि बाटली मार के बैठा है मैं, ऐसे मस्त नींद आ रहा है ना, ऐसे बिस्तर पे लेटते सिर घूम रहा है। तो किसी को अगर कफ सिरप का नशा करना है, ट्राई करके देखना, मजा आएगा। ज़्यादा नहीं करना है, बाद में कुछ हो जाता है। अगर बाटली नहीं मिला तो कफ सिरप मत करना भाई, मजाक कर रहा हूँ। तो फिर ठीक है, आज का ब्लॉग यहीं खत्म करते हैं, तो नेक्स्ट वाले ब्लॉग में मिलेंगे, तब तक के लिए ये वाला ब्लॉग देखो। भाई सब बता रहे हैं यहाँ पे लेट हो जाए, उसके बाद एक आदमी व्रत रख रहा है, यहाँ पे मैं एम्बुलेंस बुला रहा कि चलो। इतना तो नहीं पड़ेगा, एम्बुलेंस बुलाने की जरूरत नहीं पड़ेगा। तब भी थोड़ा शरीर का ध्यान रखो, शरीर झेल पाएगा कि नहीं पाएगा। पापा को रखा दो, जाओ बिंदास, पापा को बोलो, पापा रखे।